तो फ्रेंड्स इस स्पीकर को हमने कबाड़ी से खरीदा है गाइस। अभी इस स्पीकर को हम इससे फिट कर देखेंगे कैसा साउंड टेस्ट दे रहा है गाइस। तो सबसे पहले इस स्पीकर को इस तरीके से हमने इसके अंदर घुसा लेंगे। तो फ्रेंड्स इस एम्पलीफायर से इस स्पीकर को हम बजाने वाले हैं। सबसे पहले गाइस इस वाला वायर से इस एम्पलीफायर को कनेक्ट कर लेते हैं। तो गाइस इसको कनेक्ट कर लिया है हमने। अभी इस 220 वोल्ट एसी को जोड़ना है। इस बोर्ड से हम कनेक्शन करेंगे। तो फ्रेंड्स जब स्पीकर को हम बजा रहे थे तब हमारा एम्पलीफायर ख़राब हो गया है गाइस। अभी इस एम्पलीफायर को रिपेयर करे हैं हम। इस बैटरी से चलाएंगे गाइस। अभी 220 वोल्ट से नहीं चलाएंगे, अभी इस बैटरी से चलाएंगे और इसका देखेंगे कैसा साउंड टेस्टिंग है। तो गाइस अभी इस गान को हम प्ले कर लेते हैं गाइस। थोड़ा सा कर साउंड देते हैं और अब देखिए कैसा साउंड टेस्टिंग है गाइस। तो गाइस एकदम आपको क्या बोले, पंकज का जो कैबिनेट होता है वो जिस तरीके से बैस मारता है उसी टाइप का ये भी बैस मार रहा है गाइस। आप फिर से सुनिए। तो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक सब्सक्राइब कर देना।